ये है एमजी ग्लोस्टर का कूलेंट सेकेंडरी पंप ऑक्सिलरी पंप जिसको हम बोलते हैं। ये ना काफी नॉइस करता था, आवाज करता था, तो उसको मैं छुट्टा किया, खोला, तो इसमें जो अपने को प्रॉब्लम मिला वो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखो, इसका ना ये है टरबाइन व्हील। और ये टरबाइन व्हील में हुआ क्या है दिखा देता हूँ। ये मैग्नेट पे चलता है और इसके अंदर ना आर्मेचर है। ये देखो, ये जो है ये कट गया है, इसका जो ये स्क्रू है ना मैग्नेट, ये पूरा कट गया है, इसकी वजह से ये आवाज़ करता था। तो ये चीज़ हम नया डालेंगे, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, लेकिन मालूम पड़ना चाहिए कि एग्जैक्ट क्या प्रॉब्लम है और क्यों इतना गंदा इंटीरियर में आवाज़ कर रहा था, कस्टमर डिस्टर्ब होता था। ये कटने की वजह से ये ऑक्सिलरी पंप आवाज़ करता था। ऐसे ही कार नॉलेज वाली वीडियो के लिए हमारे चैनल कारजी को सब्सक्राइब करें।